राम राम भाई सारे आने। आज हम इस रेपो के कीबोर्ड का रिव्यू करने वाले हैं। इस कीबोर्ड का नाम है रेपो E9050L और ये कीबोर्ड मेरे को अप्रॉक्स 2400 का मिला था। एंड ये एकदम बिल्कुल अल्ट्रा स्लिम एल्यूमिनियम अलॉय बॉडी है इसकी, प्रीमियम मेटल फिनिश एकदम। एंड इसका वेट है 92 ग्राम्स। एंड ये 4-in-1 कीबोर्ड है। लाइक 3 ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट हो जाता है एंड एक यूएसबी डोंगल से। और इसकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी 5.0 एंड 3.0 एंड 4.0। और ये टाइप सी से चार्ज होता है और इसमें ये बटन दिया गया है स्विच करने के लिए ब्लूटूथ से और यूएसबी डोंगल से। रेपो क्लेम करता है कि इसकी बैटरी 240 घंटे चलती है, लाइक 10 से 12 दिन। और लिटरली जैसे कि मैं एक कोडर हूँ और मैं दिन के अराउंड 10 से 12 घंटे इस कीबोर्ड को यूज़ करता हूँ। और लिटरली मैं इसको 15 दिन में एक बार चार्जिंग पे लगाता हूँ। और ये मल्टी डिवाइस सपोर्ट करता है, लाइक आपके लैपटॉप से, आपके टैबलेट से, स्मार्टफोन एंड डेस्कटॉप सबसे एक साथ कनेक्ट हो जाएगा। और जस्ट फंक्शन प्लस 1 2 3 की प्रेस करके आप मल्टीपल डिवाइस में स्विच कर सकते हैं। ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।